अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी अनदर व्लॉग। आज का व्लॉग सुबह 5 बजे स्टार्ट हो रहा है और अभी बारिश हो रही है बहुत तेज़। मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत तेज़ बारिश हो रही है। मैं सो रहा था बेखबर, मगर आवाज़ आई है जो बारिश की, इतनी तेज़ हो रही है कि कुछ समझ में नहीं आया। सारा घर में पानी पानी हो गया। अम्मी भी उठ गई हैं, पानी वाइपर मार रही हैं सारा, और ये इधर से भी पानी गिर रहा है, इधर से भी पानी गिर रहा है, सब जगह से पानी गिर रहा है। क्योंकि आपको पता है वेस्ट ओपन है तो बारिश कहीं से भी आ रही है। तो ये देखें, ये गाड़ी की लाइटें जली हैं और अब बारिश देखें बहुत तेज़, पर नालों में से पानी देखें कैसे आ रहा है। और सुबह के 5 बज रहे हैं, 5:30 फजर की अज़ानें हो रही हैं। मज़ा आ गया बारिश। आज तो ऑफिस की छुट्टी हो जाएगी भाई, बल्ले बल्ले हो गई। तो ये दिखाने के लिए मैंने बोला आज का व्लॉग स्टार्ट कर लेते हैं सुबह 5 बजे। बाइकें सारी गीली हो गई। अभी जुनैद और मौसम गए हुए हैं जॉब पर, अब वो बेचारे आएंगे तो देखेंगे पता नहीं कितने गीले होते हुए आएंगे। क्योंकि बारिश माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त और बहुत तेज़ हो रही है, बहुत तेज़ बारिश है। ये देखें भाई, सारी सीढ़ियाँ हमारे घर में, ये सारा घर में पानी आ रहा है। ये देखें ऊपर से कैसे पानी आ रहा है स्पीड से। और बारिश देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त हो रही है, तेज़, आप लोगों को नज़र आ रही होगी। मज़ा आ गया भाई। मगर ये बारिश सुबह होनी चाहिए, फजर के टाइम पे हो रही है। ये देखें सीढ़ियों से पानी कैसे आ रहा है। बड़ी तेज़ बारिश हो रही है भाई। अबे भाई उधर रोड की तो हालत देखो, पानी से भर गया पूरा रोड सामने वाला। अब पता नहीं कब से हो रही है, मैंने यही नहीं देखा। अम्मी आई हैं, अम्मी पूछ रही कब से हो रही है भाई। मैंने बोला अम्मी पता नहीं। नहीं, खैरी चढ़ी हुई तो इस पर मज़ेदार भाई, मज़ेदार। सुबह के 5 और बारिश दोबारा बहुत तेज़ स्टार्ट हो गई है। और लाइट का शेडो देखें माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त आ रहा है। और हल्की हल्की सुबह होना शुरू हो गई है, बारिश दोबारा शुरू, बहुत तेज़। ये देखें हमारे घरों से पानी कैसे जा रहा है। ये सीढ़ियाँ हैं हमारे घर की, मैं ऊपर जा रहा हूँ अभी। बहुत तेज़ बारिश दोबारा शुरू हो गई। अम्मी वाइपर लगा दी क्योंकि घर में पानी आ रहा है सारा। हल्की हल्की सुबह, मगर ये लाइट का शेड आ रहा है ना माशाल्लाह, ये बहुत ज़बरदस्त आ रहा है। सुबह छुट्टी है आज ऑफिस की, आज ऑफिस से गुटली होगी, गुटली। अब थोड़ी सुबह भी ज़्यादा हो गई है और बारिश रुक गई है कुछ हद तक, मगर हो ही जा रही है। सोसाइटी में इतना पानी है तो बाहर रोडों पे कितना पानी होगा। सुबह हो गई है भाई फुल टाइम, और ये लाइटें बंद हो गई सोसाइटी की, और बारिश दोबारा शुरू हो रही है हल्की हल्की। मज़ेदार, मज़ा आ गया आज तो बारिश में। और सुबह 5 बजे से आपका भाई आप लोगों के लिए व्लॉग बना रहा है आज।
वरना 5 बजे तो मैं सो रहा होता हूँ बेखबर, मगर बारिश ने आज जगा दिया। आज तो भाई सुबह सुबह बारिश ने जगाया है 5 बजे। 1 मिनट अभी मैं वज़ीर को एक काम बोल दूँ। मैंने वज़ीर को बोला है गटर के पास से वो पत्थर रखा हुआ हटा दो ताकि सारा पानी तो जाए अंदर, तो उसने हटा दिया है पानी, तो पत्थर हटा दिया है, जा रहा पानी अंदर। तो ये पानी तो सोसाइटी का तो ख़त्म हो जाएगा, बाहर का अभी कुछ पता नहीं। बाहर तो पानी बहुत ठीक ठाक रेला चल रहा है बाहर तो, और बारिश हल्की हल्की दोबारा स्टार्ट हो रही है। मगर आप सुबह सुबह की आज की सुबह देखें, माशाअल्लाह। ऊपर से नीचे आया हूँ और ये देखें पानी की सूरत हाल, पानी कैसे आ रहा है ऊपर से। और ये आगा बेचारा सो रहा था, आगा जाग गया। हाँ आगा, हाँ 3 बजे से बारिश स्टार्ट हुआ है। 3 बजे से। हाँ। ये देखें पानी में जा रहा हूँ, सही प्रेशर से जा रहा है भाई पानी रोड पे। और वो हमारा घर, सारा घर में पानी पानी था। और ये सूरत है। तो आगा तुम अभी सोया था फिर बारिश में? ये सीन है मेरा भी, मैं छतरी लेके नीचे आया हूँ और ये बारिश अब हो रही है दोबारा शुरू, हल्की हल्की। फुल मज़ेदार मौसम हो गया आज का। तो आगा वो रहा वज़ीर, ये रहा। आ जाओ वज़ीर, अपनी जगह पे आ जाओ। हाँ और वज़ीर का बिस्तर वो पानी के अंदर बंद हो रही है। हाँ गाड़ियाँ तो बंद हो गई हैं बहुत सारी। हाँ वज़ीर बिस्तर पानी के अंदर रखा हुआ है। आगा बोल रहा है वज़ीर का बिस्तर पानी में पड़ा हुआ है, जो है ना पानी में रह गया है, सैलाब ले गया। और ये देखें पानी की स्पीड देखें आप लोग नीचे जाते हुए। और आगे की तरफ इतना पानी है कि कहीं नज़र कुछ नहीं आ रहा, वो सामने। वज़ीर बोल रहा है भाई आगे चुरंगी पे बहुत पानी भरा हुआ है और गाड़ियाँ डूब रही हैं सारी। हालांकि बारिश इतनी नहीं हुई है, बस हो गई है, 1-1.5 घंटा हुई है, मगर सूरत हाल बहुत बुरी हो गई है रोडों की। तो अभी चलते हैं ऑफिस की तरफ, अभी तैयार होते हैं ऑफिस के लिए। तो रास्ते की जो सिचुएशन होगी वो मैं आपको बता दूँगा। मैं ऑफिस के लिए रेडी हो गया हूँ और नीचे उतर रहा हूँ। अभी भाई आने वाला है ऑफिस से, वो आएगा तो बाइक लेके मैं निकलूँगा ऑफिस की तरफ। 5 बजे का उठा हूँ, नींद आई नहीं। उसके बाद तो मैंने बोला अभी नहा के फ्रेश होके ऑफिस क्यों ना निकला जाए। तो ऑफिस में मैंने फ़ोन करके पूछा, सब आ गए ऑफिस। तो अभी मैंने बोला मैं भी निकल लेता हूँ ऑफिस की तरफ। ये है आज की बारिश, सुबह 5 बजे हो रही है, अभी होनी चाहिए थी ताकि ऑफिस की दिन छुट्टी होती। बाहर भी पानी कम हो गया। हाँ वज़ीर क्या सीन है? आगे जमा हो गया। चलते हैं अभी ऑफिस। यहाँ पानी कम हो गया, मनोवर की तरफ पानी भरा हुआ है। भाई का इंतज़ार कर रहा हूँ, वो आ जाए बाइक लेके तो फिर मैं ऑफिस के लिए निकलता हूँ। और छतरी लेके बैठा हूँ रोड पे, क्योंकि ये दरख्त हैं सारे, ऊपर दरख्तों से पानी गिर रहा है, सारे कपड़े ख़राब होंगे। उसका इंतज़ार कर रहा हूँ, वो आए तो फिर भागता हूँ ऑफिस के लिए। दिल नहीं चाह रहा ऑफिस जाने का, नींद इतनी आ रही है। 5 बजे उठा था सुबह। ये जुनैद आ गया ऑफिस से, वज़ीर खड़ा है। भाई अयान ने मेरे हाथ से छतरी ले ली, अपने ऊपर रख ली थाली में। हाँ अयान क्या हुआ? तेरे को चाहिए छतरी? हाँ। वज़ीर उठा लेगा तो क्या है, क्या अभी एक और लेके आऊँगा, वो ले लेना। ले लेगा।
ऑफिस पहुंच चुका हूं और ऑफिस में थोड़ा बहुत काम है वो करते हैं। उसके बाद आज तो नींद आने लगी है बहुत टाइट, क्योंकि आपको पता है सुबह 4:30 बजे का उठा हूँ। तो अभी काम वाम निपटाते हैं, फिर आगे का सीन चेक करते हैं क्या चलता है आज सारा दिन। ऑफिस पहुंच चुका हूँ, एक छोटे से काम के लिए ऑफिस से बाहर निकला हूँ, वो काम निपटा लें। उसके बाद माशाल्लाह बारिश हो रही है, ख़त्म हो रही है, बंद हो रही है, मौसम बहुत अच्छा है। तो अभी जा रहे हैं एक काम निपटाने, वो निपटाते हैं तो फिर बारिश के भी मज़े ले रहे हैं। आज तो सारा दिन होगी बारिश इंशाल्लाह, और रात भी हुई है बहुत। तो अभी चलते हैं, जो काम निपटाना है वो निपटाते हैं। ऑफिस की छुट्टी हो गई है, अब घर की तरफ जा रहा हूँ और आसमान आपको मेरे पीछे नज़र आ रहा होगा, बिल्कुल साफ सुथरा, बारिश खत्म और धूप निकल गई है बहुत कड़क। तो अभी घर पहुँचते हैं, नींद भी अभी बहुत आ रही है, तो घर चल के थोड़ा सा सोते हैं। घर की तरफ आया घर पहुंच चुका हूँ और वाइफ बना रही है चिकन कोरमा। क्या बना रही है? हेलो, अच्छा बनाओगी? हैं? हंस नहीं रही हो भाई। चिकन कोरमा, ये सारे इंग्रेडिएंट्स रखे हैं इसके। ये दही रखी है, चिकन रखी है, अदरक लहसुन का पेस्ट रखा है, प्याज बेगन डाल चुकी है काट के। तो अभी ये खाना बनता है जब तक मैं फ़्रेश होता हूँ। आ गया हूँ अपने रूम में। ऑफिस से आके सो गया था थोड़ी देर के लिए, क्योंकि आपको पता है सुबह 4 बजे से जाग रहा था। तो अभी वाइफ ने कोरमा बनाया है, कोरमा देखते हैं कैसा बना है चिकन। तो अभी चिकन कोरमा तो बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। तो अभी इसको डिश आउट करेंगे, खाएंगे। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ बाहर क्या हो रहा है, बच्चे खेल रहे हैं नहीं खेल रहे हैं। आज तो जिस्म में बहुत दर्द हो रहा है और थकन के मारे पाँव में भी दर्द हो रहा है। दो देखें बच्चे सारे खेल रहे हैं। काबिश आगे सारे बच्चे आ गए, ऊपर आ रहे हैं, सब ऊपर आ रहे हैं, सब ऊपर आ रहे हैं। भाई ये देखें सारे बच्चे ऊपर आ गए हैं। ये आ गई है अरबिश। क्या हुआ व्लॉग में? क्या बोलना चाहोगी? कुछ भी नहीं बोलना चाहूँगी, बस व्लॉग में आना था। आ गई व्लॉग में। मैं नीचे आया हूँ, ये मोटर ऊपर से मोटर चलाई है तो ये स्विच जल गया उसका। तो अभी आपको दिखाता हूँ, स्विच चेंज करता हूँ। ये स्विच जल गया, मैं अंदर घुस गया मोटरों के पास। ये स्विच चेंज करता हूँ, पूरा स्विच जल गया। अभी इसको चेंज करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं चेंज करके। स्विच और सॉकेट में ले आया हूँ, ये टूल ले आया हूँ। अब इसको चेंज करता हूँ। स्विच बोर्ड मैंने लगा दिया है और अभी ऊपर से मोटर ऑन करवाते हैं, देख रहे हैं चलती है नहीं चलती। पुराना सामान सारा ये रहा और ये अरबिश मेरे पीछे यो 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 कर रही है। तो अब मोटर ऑन करवाते हैं तो फिर देखते हैं इसको आगे का क्या प्रोसीजर करना है। वैसे इंशाल्लाह चल तो जाएगा।
मोटर चला दी है और मोटर चल चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी हमारा काम ओके हो गया है। आपका भाई हर काम कर लेता है अल्हम्दुलिल्लाह। काम ओके हो गया है, फिटिंग कर दी है, मोटर चल गई है, आवाज़ आप लोगों को आ रही होगी। तो अब बैठते हैं बाहर चल के, कुछ और देखते हैं, आगे से बातचीत करते हैं। मैं बोर्ड वगैरह सब कुछ फिट करके आ गया हूँ। आपने लोगों ने देखा है कि मैंने मोटर का बोर्ड वगैरह लगा दिया। पुराना बोर्ड जल गया था, नया मैंने फिट कर दिया। तो अब खाना खाते हैं। आज खाने में बना है कौरमा। तो आज के ब्लॉग को करते हैं एंड। अल्लाह हाफिज़, फ़ी मानिल्लाह। चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलें। और आप लोग सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, व्यूज़ नहीं आ रहे, व्यूज़ तो बढ़ाएं ताकि चैनल मोनेटाइज की तरफ जाए। तो अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।